दोस्तों आज मैं आपको स्पीकर की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करना बताऊंगा। ये नोकिया का मोबाइल है और इसमें क्या प्रॉब्लम आई है, ये हाथ से गिरने के बाद इसका स्पीकर से आउटपुट कुछ भी नहीं हो रहा है, यानी कि जो भी प्रॉब्लम है वो इंटरनली है। तो यहाँ पर मैं इसे खोलूँगा और देखूँगा कि प्रॉब्लम क्या है। साथ में आप भी यहाँ पर देख सकते हैं कि गिरने के बाद अगर मोबाइल का स्पीकर काम नहीं करता है तो उसमें क्या फॉल्ट आ सकता है। तो चलिए फिर मैं जल्दी से इस मोबाइल को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के लिए यहाँ पर कॉर्नर से हम इसे उठाएंगे और बैटरी वगैरह खोल के इसके सभी स्क्रू वगैरह खोलेंगे। स्क्रू यहाँ पर दिए गए हैं तो सभी स्क्रू हमने खोलने हैं। तो चलिए जल्दी से मैं स्क्रू खोलता हूँ और उसके बाद मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। तो यहाँ पर सभी के सभी स्क्रू खुल चुके हैं। अब यहाँ पर इस तरीके से इसे उठा के हमने खोलना होगा। लॉक बने रहते हैं तो आसानी से यह खुल जाता है। एक स्क्रू और बच गया है। चलिए, तो ये मोबाइल हमारा खुल चुका है और यहाँ पर जो प्रॉब्लम आ रहा है हमारा स्पीकर से आ रहा है, यानी कि स्पीकर इसका यहाँ पर लगा हुआ है। ये स्पीकर है, थोड़ा सा क्लोज करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका स्पीकर है और ये आपका इन दोनों टर्मिनल्स पे अटैच होता है, यहाँ पर और यहाँ पर। तो एक सेकंड मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इस जगह पे एक कंपोनेंट टूटा हुआ है। जस्ट यहाँ पर देखिए, एक कंपोनेंट यहाँ पर टूटा हुआ है, देखिए। अब ये कंपोनेंट यहाँ पर देखिए, कंपोनेंट में यहाँ पर आपको दिखाऊं तो एक कॉइल है। ध्यान से देखेंगे तो ये एक कॉइल है। अब यहाँ पर इसकी जगह पे हम जंपर मारेंगे तो भी यहाँ पर काम बन जाएगा। एक बार मैं इसके ट्रैक को मैं फॉलो करूँगा, क्या यह ट्रैक यहीं तक जा रहा है या फिर नहीं। देखिए कभी कभी क्या होता है ना, मोबाइल पे हाथ से गिरने पर या तो आपके स्पीकर का जो ये टर्मिनल्स है यहाँ से ये पॉइंट हट जाता है या फिर कुछ और डैमेज हो सकता है। तो यहाँ पर जब मैंने गौर से देखा तो यहाँ पर ये कंपोनेंट टूटा हुआ है। एक काम करूँगा, सबसे पहले मैं स्पीकर को चेक करूँगा, उसके बाद यहाँ पर इसके ट्रैक को फॉलो करूँगा। देखते हैं समस्या का समाधान हो पाता है या फिर नहीं। सबसे पहले मैं मल्टीमीटर को बजर की रेंज पे रखता हूँ और स्पीकर को चेक करूँगा। स्पीकर के दोनों टर्मिनल्स पे यहाँ पर मैं इसको लगाता हूँ और चेक करता हूँ। स्पीकर बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर इस टर्मिनल से यहाँ तक की कंटिन्यूटी में चेक करता हूँ, क्या ये इसी ट्रैक का है या फिर किसी दूसरे ट्रैक का है। बिल्कुल सही है। यहाँ से यहाँ तक के लिए ये पूरा कंटिन्यूटी दे रहा है, यहाँ से यहाँ तक के लिए। इसके नीचे जस्ट बिल्कुल वैसे ही कंपोनेंट लगा हुआ है, मैं उसे चेक करूँगा। देखिए इसको, ठीक है, आपको शायद अब गौर से दिख रहा होगा। देखिए ये एक कॉइल ही है। तो यहाँ पर प्रोटेक्शन के लिए कॉइल लगाई गई है। यहाँ से यहाँ तक अगर हमारे पास कोई भी इस तरीके का अगर कंपोनेंट नहीं है तो हम यहाँ पर एक तो कॉइल लगा सकते हैं। अगर हमारे पास कॉइल नहीं है तो यहाँ पर इसको जंपर भी आप कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक को आप जंपर कर सकते हैं। और इसके नीचे जस्ट वैसा ही कंपोनेंट है, ये भी कॉइल ही है। और जैसा कि मेरा अंदाज़ा बिल्कुल सही था, ये कॉइल ही है, क्योंकि इसके नीचे देखिए एक कॉपर की वायर यहाँ पर पूरा बैंड है। कॉइल में हमेशा कॉपर की वायर का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर मैं एक काम करूँगा, अगर पॉसिबल हो सकेगा तो यहाँ पर एक कॉइल ढूंढूंगा, नहीं होता तो मैं यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक को जंपर कर दूंगा। तो चलिए देखते हैं फिर किसी बोर्ड में मुझे कॉइल मिलती है तो वहाँ पर मैं इसे डाल दूंगा। यहाँ पर एक मोबाइल का बोर्ड था मेरे पास, देखिए इसमें एक कॉइल यहाँ पर लगी हुई है। मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा थोड़ा सा जूम करके। ये कॉइल लगी हुई है, ये वाली, ठीक है, ये कॉइल यहाँ पर लगी हुई है। तो इसको निकाल के मैं वहाँ पर डाल दूँगा। देखिए बिल्कुल सही है ये कॉइल। जो ब्लैक कलर का कंपोनेंट होता है, अगर वो आपका थोड़ा सा खुरदुरा है, यानी कि हल्का सा ग्रे जैसा लग रहा है, तो वो कॉइल होती है। उसकी कंटिन्यूटी आप चेक कर लीजिए। और वैसे ही ब्लैक कलर का कंपोनेंट अगर आपका चमकीला है तो वो आपकी रेजिस्टेंस होती है। तो रेजिस्टेंस और कॉइल में यही डिफरेंस रहता है उसके बनावट का। ये हल्का सा ग्रे होती है, कॉइल हल्का सा ग्रे होती है, और ये बिल्कुल काली होती है रेजिस्टेंस, जो कि चमकीली होती है। और ये कॉइल हमेशा ग्रे होती है, चमकीली नहीं होती है। और कॉइल को चेक करने पर कंटिन्यूटी यहाँ पर मिलती है हमें इस तरीके से, इस तरीके से। तो इस कॉइल को निकाल के वहाँ पर मैं बोर्ड पे डाल देता हूँ। तो फाइनली यहाँ से मैंने इसको निकाल लिया है और इसको मैं यहाँ पर अटैच कर लेता हूँ
ठीक है। और ये कॉइल निकाल के यहाँ पे डाल दूँगा। मैं वैसे इसको अटैच कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि मैं इसके कॉइल को यहाँ पर अटैच कर सकूँ। बिल्कुल इस तरीके से मैंने इसके लगा लिया है। अब मैं यहाँ से कॉइल निकाल के इसमें डाल दूँगा। तो ये प्रोसीजर मैं असेंबली मशीन की मदद से करूँगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। तो फाइनली कॉइल यहाँ पर लग चुकी है। अब यहाँ पर मैं आपको इसकी कंटिन्यूटी चेक करवाता हूँ। देखिएगा, ये मल्टीमीटर रख लेता हूँ, ठीक है, दोनों चीज़ें आपको सामने दिखाऊंगा। तो देखिए, कभी कभी फॉल्ट हम जो सोचते हैं उससे बिल्कुल अलग निकलता है। गिरने पर ज़रूरी नहीं कि आपका स्पीकर ही ख़राब होगा या फिर इसके टर्मिनल से ही अलग होंगे। तो गिरने पर कुछ भी यहाँ पर ख़राब हो सकता है, कुछ भी पार्ट डैमेज हो सकता है। तो यहाँ पर आपको पहले इसकी कंटिन्यूटी चेक करवाता हूँ। देखिए, ये वाली जो कॉइल है, 2 कॉइल लगी हुई है, एक ऊपर एक नीचे। हमने ऊपर वाली चेंज करी थी, पहले इसकी हम चेक करेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक की कंटिन्यूटी बिल्कुल ओके है। अब इसका चेक करते हैं, यहाँ से यहाँ तक की कंटिन्यूटी बिल्कुल सही है। देखिए, डबल कॉइल यहाँ पर इस्तेमाल हुई है, ये 2 भी यहाँ पर कॉइल ही हैं। तो अब बिल्कुल सही है। तो चलिए अब हम इसको लगा लेते हैं। एक चीज़ आप यहाँ पर गलती मत कीजिएगा, जब इसको आप लगाते हैं तो काफ़ी लोग जल्दबाजी में नेटवर्क का पत्ता लगाना भूल जाते हैं। नेटवर्क का पत्ता जो आपका यहाँ पर कनेक्टर, सॉरी पत्ता बोला, नेटवर्क का कनेक्टर होता है, उसको लगाना भूल जाते हैं। तो उसको आप छोड़िएगा मत। अगर आप ये कनेक्टर नहीं लगाते हैं तो फिर आपके मोबाइल में नेटवर्क की समस्या आने लगेगी। तो इस कनेक्टर को आप अवश्य लगाइए। काफ़ी लोग जल्दबाजी में छोड़ देते हैं, तो इसको आपने नहीं छोड़ना है। चलिए, ये काम हमारा हो चुका है। बाकी स्क्रू वगैरह इसमें लगा लेता हूँ। तो फाइनली इसके स्क्रू लग चुके हैं। अब मैं इसको स्टार्ट करता हूँ और देखते हैं कि ये अभी काम कर रहा है या फिर नहीं। इसको ऑन करते हैं। ऑन हो चुका है। वेट करते हैं इसके स्टार्ट होने का। जैसे कि नोकिया में स्टार्टिंग में रिंगटोन बजी जाती है, तो यहाँ पर पता चल जाएगा। माइक को यहाँ पर मैंने लगा लिया है। ऑन हो चुका है। शायद आपने यहाँ पर सुन लिया होगा, स्पीकर प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है। पासवर्ड वगैरह मालूम नहीं है, वरना आपको एक सॉन्ग प्ले करके भी मैं सुना देता। ठीक है, वैसे मैंने आपको स्टार्टिंग टोन इसका सुना दिया है, बाकी आपने सुन लिया होगा। तो जो भी इसका फॉल्ट था आपको मैंने क्लियर यहाँ पर करवा दिया है। अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम आता है तो वहाँ पर आप जरूर चेक कीजिएगा। स्पीकर चेक करना है और आपने वहाँ पर उस सेक्शन को चेक करना है। एग्जाम्पल के लिए, आपका स्पीकर सही है और उस सेक्शन से भी फॉल्ट नहीं है, तो आपने एक बार पत्ते को चेंज करके देख लेना। पत्ता आ जाता है आपका 200-250 रुपये के आसपास का पत्ता आ जाएगा, उसको भी चेंज करके देख लेना। अगर पत्ते से भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ना हो, फिर आपने मदरबोर्ड पे काम करना होगा। वो सब फॉल्ट कभी इन फ्यूचर आएगा तो मैं उसका भी मैं आपको क्लियर करवा दूंगा। बाकी इसके लिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। बाकी और भी बहुत सारी जानकारियाँ आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी, तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए, थैंक यू सो मच।